रेगिस्तान में एक रेलवे ट्रैक पर एक पुरानी ट्रेन रुकी हुई थी। एक बड़ा तोता उसके ऊपर एक बड़ा घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है। कुछ दिनों बाद अंडों से छोटे छोटे बच्चे निकलते हैं। तोता बहुत खुश होता है। एक दिन तोता दाना खाने बाहर निकल जाता है, तभी ट्रेन अचानक चल पड़ती है और बहुत दूर चली जाती है। तोता जब वापस आता है और देखता है कि वहाँ ट्रेन नहीं है, तो तोता हर जगह ढूंढने लगता है, लेकिन ट्रेन बहुत दूर जा चुकी थी। तोता उदास होकर एक पेड़ पर बैठ जाता है, लेकिन एक दिन ट्रेन फिर से उसी जगह आती है। तोता ये देखकर खुश हो जाता है। फिर तोता ने पेड़ पर नया घोंसला बनाना शुरू किया, लेकिन तोता रोने लगता क्योंकि लोग उसके चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते।